अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, थर न्यूज़ यूट्यूब चैनल में कहते हैं आपको खुश आमदीद। दोस्तों आज बड़ा ही ख़तरनाक माहौल कुछ आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो आप दोस्तों से छोटी सी गुजारिश है कि प्लीज़ सब्सक्राइब नाउ आवर थर न्यूज़ यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। दोस्तों अब इसमें सवाल उठता है कि ये जो है बादल है या फिर मिट्टी का तूफ़ान है। तो आप दोस्तों को बता दूं ये बिल्कुल बादल है। बादल क्या होते हैं वो भी आपको बताऊंगा। तो ये तिब्बत शहर के है। तिब्बत में जो है ये मनाज़र पेश आया तो उसको रिकॉर्ड किया गया है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरा का पूरा बादल जो है पानी से भरा हुआ बादल वो बिल्कुल ज़मीन पे आ गया है। तो दोस्तों ये जो होती है ना बादल क्या होते हैं वो आपको बता दूं। बादल जो होता है वो धुआं होता है, गैस होता है। तो मिट्टी के तूफ़ान की तरह ये होता है। ऐसा कोई बादल नहीं पथरीला या ऐसा नहीं होता है जो हम लोग जो है ना महसूस करेंगे भाई ये बादल कैसे ज़मीन पे आ गया है। तो भाई ये बिल्कुल आप देख सकते हैं जो यहाँ पे जो है ना ये बादल है बिल्कुल गैस होता है, हवा होती है। ये जो और जब गर्मी होती है समंदर से जो पानी गर्म होता है उसके जो है ना उसके बाद ये जो ऊपर जाके बादल बनते हैं। तो वही बादल है जो कि तिब्बत में ज़मीन पर आया है। शायद आप लोग जो है ये पहली मर्तबा ऐसे मनाज़िर देख रहे हो। तो मज़ीद आपको अपडेट भी देंगे। आप लोग जो है थर न्यूज़ यूट्यूब चैनल देखते रहे। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद आपको बता दूँ मानसून 2021 जो कि पाकिस्तान के अंदर शुरू होने जा रहा है वो अभी इस वक्त जो इंडिया में जारी है, जो कि 7 जुलाई से जो है इंशाअल्लाह ताला सिंध के मुख्तलिफ इलाकों से होता है वो पूरे पाकिस्तान में फैल जाएगा। तो उसकी भी आपको तफसीली अपडेट देंगे। हाँ, यानी जुलाई के बाद बहुत सी बारिशें आने वाली है। 10 से लेकर फिर जो है 2-3 महीने तक बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा। वो आपको भी तफसील देंगे। तो आपसे गुजारिश है कि देखते रहें थर न्यूज़ यूट्यूब चैनल। जाने आबाद नहीं, अल्लाह हाफ़िज़।